कानपुर प्राणी उद्यान आपका स्वागत करता है। अभी हम आपको दिखाएंगे कानपुर प्राणी उद्यान के चिड़ियाघर और एक से एक खतरनाक जानवर। सारस, आरिफ भाई का सारस है, अकेले बहुत दुखी बैठा हुआ है, जो रायबरेली से पकड़ के आया था। आरिफ भाई का सारस कुछ बीमार बैठा हुआ मोर बिल्कुल पास में है। ये डर नहीं रहा है, आराम से उंगली इसको दिखाते हैं। ये उंगली पे चोंच मारने के लिए लपकता है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए प्यार करता हुआ। ये देखिए, ये देखिए, ये है मोर और ये है हमारी उंगली, ये है मोर की चोंच। कानपुर चिड़ियाघर में आपको दिखा रहे हैं बिल्कुल पास से मोर। और यहीं पे ये देखिए आरिफ मोहम्मद का सारस, और ये देखिए मोर। अब चलो मोर बन गया। दिखाएंगे बाघों की प्रजाति। और ये देखिए आ रहा है बाघ। ये देखिए बाघ आप लोगों को दिख रहा होगा। ये देखिए दूर कॉर्नर में बाघ की प्रजाति आपको हम यहाँ दिखाएंगे। कानपुर प्राणी उद्यान चिड़ियाघर में बाघ। ये देखिए टाइगर मूवमेंट करता हुआ। है तो बहुत विशाल और बड़ा, लेकिन दूरी की वजह से बहुत छोटा और हल्का दिख रहा है। ये टाइगर कानपुर चिड़ियाघर में, जिसके लिए बहुत फेमस है, बहुत दूर दूर से लोग उसको देखने आते हैं। ये टाइगर बहुत उम्र दराज और बुजुर्ग हो चुका है। ये देखिए टाइगर, बोले तो बाघ, कानपुर चिड़ियाघर में। ये देखिए इनको इनके मतलब भर का काफी आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, लेकिन काफी दूरी पे है। लेकिन हम आपको देखने का पूरा प्रयास कर रहे हैं कि आपको पूरा टाइगर दिख जाए। वो विभिन्न तरीके की मूवमेंट कर रहा है। आप लोग देखिए कानपुर चिड़ियाघर में हम दिखा रहे हैं आपको हूबहू साक्षात्कार टाइगर, बोले तो बाघ। बोले तो बाघ। बहुत सारे दर्शक लोग आए हुए हैं जो आज पूरे मौसम का चेहरा था इतना बढ़िया, काफी दूरी की वजह से बहुत हल्का दिख रहा है, लेकिन हम पूरा दिखाने का आपको प्रयास कर रहे हैं। ये देखिए बाघ का मूवमेंट बहुत ही विशाल और खतरनाक, ताकतवर और डेंजरस। कानपुर चिड़ियाघर में इसका जोड़ा अंदर है, ये बाहर उसी की वियोग में इधर उधर मूवमेंट कर रहा है। हम पूरा दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। हमें तो पूरा बहुत अच्छे से बड़ा दिख रहा है, लेकिन कैमरा में दूरी की वजह से बहुत हल्का और ये देखिए, ये देखिए टाइगर का चेहरा। ये देखिए काफी आकर्षण का केंद्र है। आप कानपुर चिड़ियाघर आए तो टाइगर जरूर देखें। रुद्र देखा वो? ये देख कितना बड़ा और कितना डरावना टाइगर। क्योंकि अक्सर ये दिख गया, समझ लो सफल हो गया। सभी जानवरों में ये दिखता नहीं ना है, लेकिन आज ये मौसम की वजह से अच्छा मौसम भी, हल्का फुल्का बारिश भी हुई और टाइगर बाहर निकला हुआ है, दिख रहा है। हम आपको पूरा दिखाने के प्रयास कर रहे हैं। ये देखिए टाइगर, ये देखिए
ये देखिए टाइगर, बाघ। वो देखो ना, ये देखिए मूवमेंट करता हुआ। ये देखिए कानपुर चिड़ियाघर में टाइगर, बहुत ही कम ही ये जानवर दिखता है। बाकी जानवर आप देखने को मिल जाएंगे, लेकिन बाघ आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये आज आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। देखा नहीं वो टाइगर, वो देखो, अब देखा दिखाओ, येलो येलो तो बोला है वो।